जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। इन द टुडेज़ सेकंड लेक्चर ऑफ कंपोनेंट बेस्ड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग, सो वी विल स्टार्ट फ्रॉम सीबीएसई एंड द डिज़ाइन प्रिंसिपल्स। इन द प्रीवियस लेक्चर वी हैव स्टडीड सम एसेंशियल थिंग्स रिगार्डिंग सीबीएसई। टुडे वी विल डिस्कस अबाउट the CBSE component based software engineering and design principle, how CBSE and design principles of particular software engineering track, how they correlate with each other. Today we will discuss about these things. So let's have a start. First of all, as you people know that apart from the benefits of the reuse, I was talking about the reusability of the components yesterday. This is the main feature of the CBSE, that we generally reuse the components or design components for future extension, so we may use it, right? So apart from the benefits of the reuse, CBSE is based on sound software engineering design principles. Remember, CBSE is also based on sound software engineering design principles. Which are these? Components are independent. As we people know that in the previous lecture, components are independent, so do not interfere with each other's operation. First thing, and the component implementations are hidden. Yes. We can be in the form of encapsulation, or we can be in the form of, for the components, implementations are hidden. So they can be changed without affecting the rest of the system. What is the benefit of this? The component implementations are hidden, so they can be changed without the rest of the system. Yes, they can be changed without any particular effect, without a single effect on the rest of the all parts of the systems. Second one is your communication. Communication is carried out through well-defined interfaces. Yes, this is also another feature that is relevant to our design principle of SE. In addition, one component can be replaced by another that provides additional or enhanced functionality. Yes, one component can easily be replaced by another so that it may or it can provide additional enhanced functionality for the system. Next one is your component platforms. Component platforms are shared according to the design principle of SE and reduce development costs. They offer a range of standard services that can be used in application systems and reduce the amount of new code that has to be developed. Yes, because components, you people know that components can be shared, can be integrated, but they have their own distinction. They will be the independent entities. So it will reduce your development cost, because we will work out are currently required modules, so there is no need to separately deal at the same time for all components. So you can separately deal the each component in a parallel way, or in a different times, or in a slots of different times. So this can be used in application systems and reduce the amount of new code that has to be developed. Yes, because you have different chunks, you have different standards, you have different platforms, you are sharing that. So your time will be reduced, your time will be saved for the new code to be developed. Let's move to the component standards. As I have earlier discussed, the standard. So in detail, what are the component standards? Standards needed to be established so that components can communicate with each other and operate. Yesterday, in the previous lecture,
we were discussing about the interoperability. So I am associating this word with those. So standards needed to be established so that components can communicate with each other and interoperate. Yes, we require a sufficient standard which must be established. Ye standard hamara hoga, ye standard hum design karenge isliye so that components can communicate with each other. Yes, you know that components ki association integration ke liye unka communicate karna aapas mein bahut zaruri hai. So that is why interoperability is also required, so they can communicate with each other. Next one is your several component standards were established. Yes, one of the famous standards I am showing over here is SANS Enterprise Java Beans, EJB, Enterprise Java Beans for SANS Microsystems. And second one is your Microsoft COM and .NET. Yes, this is also a very famous platform for the component based software engineering for component development. And third one is your OMPs, Corbas CCM. This is also a famous platform for the standards to maintain for the components. In particular, these multiple standards have hindered the uptake of CBSE. Yes, they just are going to remove the hindrances and they are just going to remove the hurdles to uptake of component-based software engineering so that we may utilize each separate component in a befitting manner. So it is impossible for components developed using different approaches to work together. Yes. So if you are going to adopt any one of them, you need to adopt any one standard. Don't try to mix up such kind of standards at one time. Here I am discussing three standards, so don't try to mix them. Just use one of them. Next one is commercial standards for component software. What are the commercial standards for your component softwares? As I have discussed a little bit, SAN Java Beans. EJB, I was discussing SAN Java Beans. Yes, it is portable. It is platform independent. EJB is a server side module. Yes, that encapsulates the business logic of an application. Yes, encapsulation. It means we are also adopting some object oriented features in components. A Java daily application server, which includes an EJB container, can be used, or a standalone container such as OpenEJB can be used. You can also use this commercial standard. जो इसकी latest release है जी वो 2009 में थी. अब तो 2014 में भी एक इसकी release आई, that is called 3.14, EJB 3.14. I am discussing latest release 2009 EJB 3.1. ये ज़्यादातर इस्तेमाल हो रही है, लेकिन अब इसकी EJB 3.4 भी आ चुकी है in 2014. Types of enterprise beans: session beans and message driven beans. Let me discuss them one by one. Session beans. What are session beans? Session beans that can be either stateful or stateless. They can be in a particular state, or they can be the stateless, or they can be the singleton, or they can be accessed through either a local or a remote interface, or directly without an interface. Yes, these are two features. Session beans की ये quality है कि अगर आपका interface है या आप interface नहीं भी है, local है या remote है, you can access as a singleton, या आप उसको स्टेट उसकी स्टेट में भी जाकर उसको एक्सेस कर सकते हैं, या स्टेट लेस भी हो सकता है. डायरेक्टली आप कर सकते हैं, और विदाउट इंटरफेस भी आप उसको कर सकते हैं. ऑल ऑफ विच सपोर्ट एसिंक्रोनस एग्जीक्यूशन. इसका फायदा क्या होगा, आप एसिंक्रोनाइज कर सकते हैं, एसिंक्रोनस एग्जीक्यूशन आपकी हो सकती है. दूसरे जो है वो आपके हैं मैसेज ड्रिवन बीन्स. SAN Java Beans में मैसेज ड्रिवन बीन्स क्या, दैट सपोर्ट एसिंक्रोनस एग्जीक्यूशन बट वाया अ मैसेजिंग पैराडाइम. चीज वही है, लेकिन डिफरेंस क्या हुआ, they can support asynchronous execution but they will require a message paradigm, they will require a messaging interface. The messaging interface hoga to tab aayenge, right?
इसके बाद जी नेक्स्ट हमारे पास कमर्शियल स्टैंडर्ड में आते हैं जी, नेक्स्ट ओएमजी एंड कॉर्बा, जो मैंने ऊपर डिस्कस किया था ओएमजी कॉर्बा, पब्लिश्ड बाय द ऑब्जेक्ट मैनेजमेंट ग्रुप, ओएमजी ऑब्जेक्ट मैनेजमेंट ग्रुप, इसलिए इसी नाम से इसकी एसोसिएशन से हमने इसका नाम ओएमजी कॉर्बा रखा हुआ है। द कॉमन ऑब्जेक्ट रिक्वेस्ट ब्रोकर आर्किटेक्चर, कॉमन ऑब्जेक्ट रिक्वेस्ट ब्रोकर आर्किटेक्चर कॉर्बा प्रोवाइड्स अ वैरायटी ऑफ सर्विसेज दैट इनेबल रीयूजेबल कंपोनेंट्स टू कम्युनिकेट विद ईच अदर कंपोनेंट्स रिगार्डलेस ऑफ देयर लोकेशन विद इन अ सिस्टम। आपके सिस्टम में किसी भी लोकेशन पे, किसी भी इंटरफेस पर रिजाइड कर रहे हैं डिफरेंट कंपोनेंट्स, ये आर्किटेक्चर हमें ये फैसिलिटी प्रोवाइड करता है, हमें फैसिलिटेट करता है कि हम कंपोनेंट्स की कम्युनिकेशन और उनकी इंटेग्रेशन हम करवा सकें, चाहे वो सिस्टम के किसी भी पर्टिकुलर इंटरफेस में रिजाइड कर रहे हैं या उनकी लोकेशन डिफरेंट है, रिगार्डलेस ऑफ देयर लोकेशन विद इन अ सिस्टम। सो दिस इज द मेजर फीचर, दिस इज द मेजर बेनिफिट ऑफ दिस स्टैंडर्ड। तो कॉर्बा जो है हमारे पास कॉम्पोनेंट बेस्ड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की इंटेग्रेशन के लिए, इन कॉम्पोनेंट्स के जो है एसोसिएशन के लिए एक अच्छा प्लेटफॉर्म है। कम्युनिकेशन इज अश्योर्ड इफ एन इंटरफेस डेफिनेशन लैंग्वेज आईडीएल इज क्रिएटेड फॉर ईच कंपोनेंट। हाँ, कम्युनिकेशन आपकी श्योर की जाती है विद द हेल्प ऑफ आईडीएल इंटरफेस डेफिनेशन लैंग्वेज के थ्रू विच इज क्रिएटेड फॉर ईच कंपोनेंट। यहाँ पे एक बात समझने वाली है, हर कंपोनेंट के लिए आपकी एक इंटरफेस डेफिनेशन लैंग्वेज क्रिएट की जाएगी, हर एक इंटरफेस सेपरेट होगा, रिमेंबर ये लाजमी होगा। नेक्स्ट वन जी हमारे पास स्टैंडर्ड है, दैट इज microsoft.com या .net का मैं जिक्र कर रहा था, microsoft.com। द कंपोनेंट ऑब्जेक्ट मॉडल COM, कंपोनेंट ऑब्जेक्ट मॉडल, इट प्रोवाइड्स अ स्पेसिफिकेशन फॉर यूजिंग कंपोनेंट्स, इट प्रोवाइड्स ये में क्या मुहैया करता है, स्पेसिफिकेशन फॉर यूजिंग कंपोनेंट्स प्रोड्यूस्ड बाय अ वैरायटी ऑफ वेंडर्स विद इन अ सिंगल एप्लीकेशन रनिंग अंडर विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम। जो डेफिनेटली ऑपरेटिंग सिस्टम ये विंडोज के सपोर्ट करेगा क्योंकि माइक्रोसॉफ्ट का प्रोडक्ट है, तो फिर क्या करेगा, कंपोनेंट ऑब्जेक्ट मॉडल इट विल प्रोवाइड अ स्पेसिफिकेशन फॉर यूजिंग कंपोनेंट्स प्रोड्यूस्ड बाय अ वैरायटी ऑफ वेंडर्स विद इन अ सिंगल एप्लीकेशन। ठीक है, जो आपके डिफरेंट वैरायटी ऑफ वेंडर्स हैं जिन्होंने आपको मुहैया किया एक सिंगल एप्लीकेशन में, दैट इज दैट विल रन अंडर द विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम पर्टिकुलरली। It will encompass, क्या करेगा, क्या encompass करेगा, it will encompasses आपके interfaces, COM interfaces, ठीक है, जो COM objects के तौर पे implement होंगे, and set of mechanisms for registering and passing message between COM interfaces, different COM interfaces, each individual COM interface will be involved in the message passing for registering the objects in your particular COM interfaces. That is what it will encompasses. Next one, again some terminologies that must be associated with the design principle and that must be associated with the initial basic concepts of component-based software engineering. Component trustworthiness. How can a component with no available source code be trusted? जी एक क्वेश्चन है जी हमारे पास आता है कि कंपोनेंट की ट्रस्टवर्दीनेस क्या है, तो उसमें सवाल ये है कि हाउ कैन अ कंपोनेंट विद नो अवेलेबल सोर्स कोड, जिसका सोर्स कोड ही नहीं है, आप उस पर कैसे ट्रस्ट कर सकते हैं, सबसे बड़ी बात, क्योंकि कंपोनेंट बेस्ड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में आप कंपोनेंट का सोर्स कोड देते ही नहीं है, सोर्स कोड अवेलेबल ही नहीं है, उस पर ट्रस्ट कैसे किया जा सकता है। कंपोनेंट की सर्टिफिकेशन, दिस इज अनदर इशू, Who will certify the quality of components? कौन उसको certify करेगा? The component itself or the execution platform? Component खुद या platform की execution? उसको कौन certify करेगा? अब इसमें भी confusion है, ये big question है, big question है। Number 3, emergent property prediction. How can the emergent properties of component composition be predicted? आप कैसे emerging properties component की प्रेडिक्ट कर सकते हैं, हाउ, ये भी हमारे पास एक प्रॉब्लम के तौर पे सामने आता है, क्वेश्चन राइजेस, ये भी एक बिग प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन है जिसपे हमने डिस्कस करना होगा। रिक्वायरमेंट्स ट्रेड ऑफ्स, हाउ डू वी डू ट्रेड ऑफ एनालिसिस बिटवीन द फीचर्स ऑफ वन कंपोनेंट एंड अदर, हाउ वी कैन डू द ट्रेड ऑफ एनालिसिस, जो कंपोनेंट्स के डिफरेंट फीचर्स हैं
जब हमने कंपोनेंट्स को एसोसिएट करना है, जब हमने कंपोनेंट्स को इंटेग्रेट करना है या इंटेग्रेट नहीं भी करना है, सेपरेटली डील करना है, तो आप इसका ट्रेड ऑफ एनालिसिस रिक्वायरमेंट्स का कैसे कर पाएंगे? दिस इज ऑल्सो द बिग क्वेश्चन मार्क इन द सीबीएसई प्रॉब्लम। ठीक है जी, कुछ थोड़े से मैं आपके जो है सीबीएसई के बेनिफिट्स भी आपके सामने डिस्कस कर दूं मैं, दीज आर वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। जाने से पहले इंक्रीज द क्वालिटी ऑफ सॉफ्टवेयर। जी, सबसे बड़ा बेनिफिट तो है क्योंकि सॉफ्टवेयर की क्वालिटी आपके सामने निखर के आती है जब आप कॉम्पोनेंट बेस्ड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग अप्लाई करते हैं, स्पेशली इट्स इवॉल्वेबिलिटी एंड मेंटेनेबिलिटी। यस, इफ योर कॉम्पोनेंट इज डिस्टर्ब्ड, देर इज नो नीड टू डिस्टर्ब द होल पार्ट ऑफ द सिस्टम, होल सिस्टम। आप उस कॉम्पोनेंट को निकालें, उस कॉम्पोनेंट को रिप्लेस करें, रीयूजबिलिटी में लेके आए, आपको मेंटेनेंस में आसानी, आपको पूरा सिस्टम छेड़ने की जाने की जरूरत नहीं शुरू से। CBSE requires making the dependencies of component explicit, yes, which reduces programming errors. Explicitly आप उसकी dependencies को लेके चल सकते हैं जिससे आपके programming errors remove होंगे occurring from unknown or undocumented dependencies, which are occurring from unknown or undocumented dependencies. Definitely आपके पास dependencies components की explicit हैं तो definitely आपके programming errors भी कम आएंगे, प्रोग्रामिंग एरर्स आपके रिड्यूसेस होंगे, रिडक्शन में चले जाएंगे। व्हाई इट विल रिडक्शन, बिकॉज यू पीपल नो दैट के कंपोनेंट्स को जब हमने सेपरेटली डिलीट करना है इंटीग्रेशन से पहले, तो उनकी डिपेंडेंसी जब एक्सप्लिसिट हैं तो रिड्यूस प्रोग्रामिंग एरर हमें जनरेट होके मिलेंगे, अगर मिलते भी हैं तो। ठीक है, द मोर अ डॉक्यूमेंट is reused, the more likely it is that errors are found on removed. जैसे component आप ज़्यादा reuse करेंगे, definitely errors आपके reduce होते जाएंगे और errors को मिलने के chances भी आपके कम होते जाएंगे। Components are usually tested, components को test किया जाता है thoroughly before are offered to third parties. Remember, this is also a very key benefit, key feature of CBSE. Components को test करते हैं आप thoroughly. जब आपको third party को offer करना है, वहाँ पे implement कराने से पहले आप उसको thoroughly test करते हैं. Different test procedures से आपको गुजारते हैं. Components must be well documented so that their reuse is not hindered. किसी किस्म की कोई hindrance ना आए हमें, किसी किस्म की कोई recovered ना आए, hurdle ना आए. आप हर document के अलावा, हर components का sorry, आप document एक तैयार कर लें. वेल डॉक्यूमेंट होना चाहिए ताकि उसकी रीयूजिबिलिटी में हमें आसानी हो कि कोई हमें कोई मॉडिफिकेशन करनी पड़ जाए, कोई एक्सटेंशन करनी पड़ जाए, या किसी जगह पे एरर आ गए हैं, बग्स आ गए हैं, या उसकी कंपैटिबिलिटी नहीं हो रही इस मॉड्यूल की, तो हम उसको रिप्लेस कर लें हमारे पास अगर डॉक्यूमेंटेड, ये वेल डॉक्यूमेंटेड होगा। द स्ट्रिक्ट मॉडुलराइजेशन रिड्यूसेस, स्ट्रिक्ट मॉडुलराइजेशन आपने करनी है, दैट विल रिड्यूस द डोमिनो इफेक्ट ऑफ चेंजेस इन द सिस्टम एंड इंक्रीज द एबिलिटी ऑफ द सिस्टम टू इवॉल्व। जी, ये भी समझने वाला पॉइंट है। स्ट्रिक्ट मॉडुलराइजेशन से मुराद मैं ये लूंगा कि जब आप स्ट्रक्चर तैयार करते हैं, ठीक है, मॉड्यूल का, कंपोनेंट का, जब डॉक्यूमेंटेशन भी आपने कर ली, उसकी मॉडुलराइजेशन से मुराद ये होगा कि जब आप उसके कंप्लीट सिनेरियो में डॉक्यूमेंट करने के बाद आप उसका कंप्लीट फीचर और कंप्लीट उसकी एग्जीक्यूशन टाइम लिस्ट, एग्जीक्यूशन की जो लिस्ट तैयार कर लेंगे आप, इस बेस पे सिनेरियो में ये वाली टाइम, ये स्लॉट में ये काम करेगा, तैयार करने के, तो उसका फायदा क्या होगा, तो सिस्टम की एबिलिटी इंक्रीज कर जाएगी। जब आप दूसरे मॉड्यूल को इसके साथ रिप्लेस करेंगे, दूसरे कंपोनेंट को रिप्लेस करेंगे अपने सिस्टम में, तो उसकी एबिलिटी बढ़ जाएगी इवॉल्व करने के लिए। आपको पता होगा कि कौन से पैरेलल थ्रेड्स में, कौन कौन से पैरेलल प्रोसेसेस में इसका जो है एग्जीक्यूशन टाइम फास्ट होता है, किस सिनेरियो में मैंने इसको कहां पे एसोसिएट करना है, तो आपके पास जब फुल डॉक्यूमेंट होगा तो आप सिस्टम की वॉलिबिलिटी बढ़ जाएगी। इसको हम कहते हैं स्ट्रिक्टली मॉडलाइज करना इसको। एक और जी बड़ा फीचर है, विल इंक्रीज द प्रोडक्टिविटी थ्रू द रीयूज ऑफ बिल्डिंग ब्लॉक्स। यस, रीयूज ऑफ बिल्डिंग ब्लॉक्स, वही दोबारा कंपोनेंट्स की बात करूंगा, तो प्रोडक्टिविटी बढ़ जाती है। एंड इट विल शॉर्टन्स द डेवलपमेंट टाइम एंड टाइम टू मार्केट ऑफ सॉफ्टवेयर। यस, अब जिस तरह मैंने कल एक एग्जांपल दी थी आपको, हमारे सिस्टम में डिफरेंट कंपोनेंट्स है, लेट्स से मैंने आपको एफबीआर की एग्जांपल दी थी, हमारे एफबीआर फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की वेबसाइट है। देखें, अगर मैं डेफिनेटली अगर मैं सैलरीड पर्सन हूँ तो मेरा कंसर्न एरिया, उसमें कंसर्न मॉड्यूल है, कंसर्न कंपोनेंट है इनकम टैक्स।
मैं वहां पे जाऊंगा, उस मॉड्यूल में जाकर अपना स्टेटस चेक करूंगा, वहीं पे मैं अपनी आईटी वाले एरिया में, बिजनेस में नहीं जाऊंगा, मैं वहीं पे अपनी रिटर्न फाइल करूंगा, तो उस मॉड्यूल से मुझे तो मेरा क्या होगा, टाइम बचेगा। तो इसी तरह इसमें भी जब आप डेवलपमेंट की बात करें तो कंपोनेंट्स आप आपके क्या हैं, रिस्ट्रिक्टेड हैं वो काम, हर एक का अपना एक सिनेरियो, हर एक का अपने टास्क, डेवलपमेंट टाइम और टाइम टू मार्केट ऑफ सॉफ्टवेयर आपको उससे क्या होता है, शॉर्ट हो जाता है, कम हो जाता है। ठीक है जी, तो ये चीजें जी आज आपकी मैंने सेकंड लेक्चर में डिस्कस करनी थी। तो आई होप यू पीपल जो है, जो इसको आपने देखा होगा अच्छी तरीके से, तो आपका जी ये चैनल पे आपका जी लेक्चर आ जाएगा सेकंड लेक्चर के नाम से, CBSE डिजाइन प्रिंसिपल बेनिफिट्स के नाम से मैं रख दूंगा इसको। सो यू कैन वॉच, जिनको आवाज का प्रॉब्लम है, ये जिनकी कनेक्टिविटी नहीं हो सकी, यू कैन वॉच देयर। सो प्लीज सब्सक्राइब एंड लाइक, इसको आप स्प्रेड भी कीजिएगा चैनल को। थैंक यू माय डियर स्टूडेंट्स, टेक गुड केयर ऑफ योरसेल्फ, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़। अल्लाह हाफिज़।